अचानक जोर से छींक आई। ऐसा क्यों होता है? जब हमारी नोज में कोई छोटी सी इरिटेटिंग चीज चली जाती है, जैसे डस्ट, पॉलन या कभी कभी परफ्यूम या कोल्ड एयर, तो हमारा बॉडी तुरंत रिएक्ट करता है। ये रिएक्शन एक सिग्नल भेजता है ब्रेन को, और ब्रेन फिर मसल्स को कमांड देता है स्नीज नाउ। छींक एक्चुअली एक हाई स्पीड ब्लास्ट होती है जो नोज के इरिटेंट्स को बाहर निकालती है। यह स्पीड 107 किलोमीटर प्रति घंटे तक हो सकती है। मतलब छींक एक मिनी एक्सप्लोजन जैसी होती है। इसका पर्पस है लंग्स को प्रोटेक्ट करना और बॉडी के अंदर जर्म्स जाने से रोकना। तो नेक्स्ट टाइम जब छींक आए, समझ जाओ बॉडी अपना काम कर रही है। ऐसे और साइंस फैक्ट्स के लिए फॉलो करो। शॉर्ट, सिंपल और इंटरेस्टिंग।